हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारे चैनल A1 इलेक्ट्रॉनिक्स में आप सभी को स्वागत है। आप लोग बहुत प्यार दिए हैं हमारे चैनल को और इसी तरह से प्यार देते रहें। और हमारे चैनल को अगर कोई नए हैं इस पे मेरे चैनल पे दोस्तों, तो आप सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें, ठीक है। और जैसे कि आप देख रहे हैं, हमारे पास एक बॉडी रखा हुआ है। इसको देख कर ही आप लोगों को मालूम चला गया होगा कि क्या चीज़ का बॉडी है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये बॉडी है, बता देते हैं, ये ओवन का बॉडी है, ठीक है। ये ओवन का बॉडी हमको चेंज कर रहे हैं आज, ठीक है। तो कैसे रीअसेंबल किया जाता है, ठीक है, ओवन को ये पूरा आपको हम दिखाएंगे। ये वीडियो के माध्यम से, ये बिल्कुल लाइव वीडियो है, ठीक है। इसमें किसी तरह का कट पॉज नहीं है, ठीक है दोस्तों। तो आप इस वीडियो को देखें कैसे बॉडी चेंज किया जाता है, ठीक है। एक्चुअली जो पुराना वाला बॉडी है उसमें आपको ये जल चुका है, ठीक है, जिसकी वजह से हम लोग चेंज कर रहे हैं, ये ब्लास्ट कर चुका था। तो चलिए आपको हम दिखाते हैं कि कहाँ से क्या जला है और हम क्यों चेंज कर रहे हैं इसको। तो चलिए दिखाते हैं। देखिए हमारा ये बॉडी जल चुका है, ठीक है, जिसकी वजह से हम इसको चेंज कर रहे हैं दोस्तों, ठीक है। तो चलिए हमारे साथ वीडियो में बने रहिए, कैसे चेंज करते हैं, ओपन करते हैं, इसको दिखाएंगे आपको। चलिए ठीक है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, हम लोग इसका पेंच सारा खुल गया है। अब इसको ओपन कर रहे हैं। ओपन कीजिए इसको पीछे में खींचिएगा, बाहर निकाल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, इस सारे को हम लोग असेंबल करेंगे। इसे आपको दिखा देते हैं वीडियो में क्या क्या रहता है। दो थर्मोस्टेट है, देखिए ये, और ये एक आपको बल्ब है, ये मैग्नेटोन है, एक फ्यूज दिया है दोस्तों, ठीक है। एक फ़ैन दिया है, ये देखिए यहाँ पे फ़ैन है, ये फ़ैन है, ये फ़ैन है, इसमें मोटर लगा हुआ फ़ैन का। आपका एक कैपेसिटर है, ये फ्यूज है आपको दोस्तों। एक फ्यूज यहाँ दिया रहता है दोस्तों, एक फ्यूज यहाँ ऊपर में रहता है दोस्तों, ठीक है। ये ट्रांसफार्मर है दोस्तों, ठीक है। ये आपका सिस्टम वर्क करता है, जो कि आपको पूरा सिस्टम इसी से वर्क करता है आपका, ठीक है। स्विच और ये टाइमर दोनों इसी में रहता है, ठीक है। इसमें 3 वो स्विच रहता है दोस्तों। एक स्विच यहाँ है, डोर स्विच, एक स्विच आपको नीचे में है दोस्तों, और एक स्विच आपको बीच में है दोस्तों। 3 स्विच है इसमें, ठीक है दोस्तों। आगे सारे आगे 2 नोब लगा हो दोस्तों, एक हीटिंग का, एक टाइमिंग का। एक टाइमिंग का है, एक हीटिंग का है। ये आगे डोर है और इधर खाली पड़ा हुआ है। एक अंदर में मोटर रहता है दोस्तों, अंदर में देखिए वो मोटर है, ठीक है। तो चलिए इसको हम ओपन करते हैं अभी बारी बारी से। इसको निकालिए पलक से। चलो दोस्तों, हम लोग केबल को बाहर निकाल लिए हैं। हम लोग केबल को बाहर निकाल लिए, इसको इसे आराम से रख लेते हैं। बॉल को खोल लीजिए, बॉल खोल लीजिए, बॉल टूट जाएगा। अच्छा छोड़िए, रह दीजिए साइड में। चलिए
ये बाहर आ गया। चलिए ये मैग्नेटन खोलिए, एक स्क्रू इधर, इसको खोलिए पहले। बॉल निकाल दें, बॉल वहाँ से निकाल दीजिए, बॉल टूटेगा नहीं। बॉल को दोस्तों निकाल के ही हम लोग रीअसेंबल करेंगे, क्योंकि बॉल अगर टूट गया डैमेज हो जाएगा, भारी नुकसान हो जाएगा। चलिए हम लोग बॉल निकाल लिए हैं, बॉल निकाल के रख लेते हैं। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, ना निकलेगा, छोड़ दो। इसको खोलिए। अंदर में नहीं कुछ है। अंदर इसको बाहर निकाल लेंगे दोस्तों, इस तरह से बाहर निकाल लिए इसको। देखिए मैग्नेटॉन पूरी तरह से जल चुका है। चल दोस्तों इतना निकल चुका है बाहर। और हम लोग इसको खोलिए। आगे वाला बॉडी खोलना पड़ेगा। नहीं, हाँ निकाल दो, ऐसे इसको दबाएंगे तो निकल जाएगा। हाँ ये निकाल देना। हाँ इसको निकाल लीजिए, हम लोग पीसीबी को निकाल लीजिए, इसको बाहर निकाल लीजिए। नीचे होगा कैसे? हाँ नीचे नहीं कसल है, नहीं तो सर नहीं, इसको बाहर ही देने से। पहले गेट खोलिए, गेट खोलिएगा ऐसे, ठीक है, ये आपको बाहर आ जाएगा ऐसे, ठीक है। खोल दिएगा देखिए। हाँ ये बाहर आ गया, ठीक है। देखिए आपको ये बाहर आ चुका है, इसमें कुछ नहीं रहता, बस एक स्क्रू पे कसा रहता है, ठीक है। चलिए ये बाहर आ चुका है। देखिए तो ज़्यादा कुछ ये सब वायर निकालने की आवश्यकता नहीं है दोस्तों, ठीक है। ये बिल्कुल ये पूरा जो सेटअप है उसी को खोल लेना है। नीचे वाला खोलना पड़ेगा, मोटर वाला इसको स्विच होल्डर बोलते हैं दोस्तों, ठीक है। ये स्विच होल्डर है, ठीक है। मोटर खोलना पड़ेगा। इसमें तो पकड़ ले रही है। इसमें तो धर ले रही है। हाँ ठीक है, ट्रांसफार्मर खोलिए अब। इस पूरी चीज़ को कैविटी बोलते हैं दोस्तों, क्या बोलते हैं, कैविटी। ये पूरा कैविटी है। देखो क्या करेंगे। ये ट्रांसफार्मर हम लोग खोलने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। ये नीचे का पूरा जो बॉडी है, ठीक है, ये ऐसे ही रहेगा, ठीक है। ये सेटअप को कुछ छोड़ना नहीं है। हो गया, हो गया, हो गया।
सब नीचे का जो सेटअप है दोस्तों वही हम लोग खोलने की आवश्यकता है। पहले गेट खोल के निकाल लीजिए। ऊपर में है, ऊपर में यहाँ पे, यहाँ से खोलिए। यहाँ से गेट खुल जाएगा। गेट चेंज करना ही बहुत सिंपल है दोस्तों, और 2 पेज पे कसा हुआ रहता है। ठीक है, निकालिए बाहर। ये वाली फेस में ये घुसाया हुआ रहता है यहाँ पे। चलिए, तो गेट हमारा खुल चुका है दोस्तों। गेट में देखिए 2 पोर्शन रहता है, एक हो गया ये नीचे का भाग और ये हो गया ऊपर का भाग। ये 2 पेज पे रहता है कसा हुआ दोस्तों, और ये आपको नीचे हुक है जो कि फंसा हुआ रहता है। ठीक है दोस्तों, हम नीचे पूरा बॉडी खोल रहे हैं दोस्तों, जैसा कि आपने देख रहे हैं। आप लोग को हम अपने इस वीडियो के माध्यम से कैविटी चेंज करने का भी प्रोसेस बता दे रहे हैं, कैविटी कैसे चेंज होगा। देखिए यहाँ 2 छोड़िए, इसको छोड़िए, पकड़े, चलो उसको खोलिए। ये क्या बन रहा है? इसको साइड कीजिए, इसको पकड़िए, कुछ नहीं रह गया। इसको पकड़िए, आप इसको पकड़िए। हाँ, जैसे कि दोस्तों आपने सभी लोग देखा प्यारे दोस्तों कि हमने नीचे का बॉडी खोल लिया है। ठीक है, और एक कैविटी हमारा जो पुराना वाला था ये बाहर हो चुका है। इसमें देखिए और कोई पार्ट्स तो नहीं है लगा हुआ, नहीं, और कुछ तो खोलने की आवश्यकता नहीं है। तो सिंपली हमको क्या क्या खोलना पड़ेगा, एक फ़ैन, एक आपको थी क्या बोलते हैं इसको, मैग्नेट्रॉन बोलते हैं इसको। ठीक है, और एक स्विच सॉकेट बोलते हैं, 2 स्विच सॉकेट होल्डर बोलते हैं, एक ट्रांसफार्मर,
ट्रांसफार्मर खोलने की आवश्यकता नहीं है, ये पूरा बॉडी में ट्रांसफार्मर, कंडेंसर और फ्यूज आ जाएगा। एक मोटर खोलने की आवश्यकता है, बाकी हूबहू सारा कुछ देखिए दोस्तों, सारा कुछ वही है, सारा कुछ सेम है दोस्तों, ठीक है। पीछे में स्टिकर लगा हुआ, तो हो सकता है कस्टमर हम लोग को पानी की आवश्यकता पड़े दोस्तों, तो हम लोग कबाड़ देंगे। चलिए हम लोग नया वाला फिट करते हैं दोस्तों, ठीक है। हम लोग नया वाला ठीक उसी तरह से हम लोग फिट कर लेंगे दोस्तों। देखिए नया वाला तो सेम वही है, सेम चीज़ है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, मूविंग मोटर चेंज करेंगे, मूविंग मोटर फिट करेंगे उसमें दोस्तों। हो जाएगा भैया, कुछ होना पड़ेगा, छिड़वा छोटा नहीं हो जाएगा, पकड़ने रहेगा। छोटा पड़ जाएगा। तो चलो दोस्तों हमारा मोटर जो था, मूविंग मोटर हमारा फिट हो चुका है। चलिए हम लोग इसको बॉडी को फिट करेंगे। बॉडी को फिट करने का सबसे आसान तरीका यही है दोस्तों कि इसको बराबर से टेबल पर रख लेंगे, ठीक है, और इस तरह से इसको बैठा लेंगे दोस्तों, ठीक है। इस तरह से बिल्कुल आराम से इसको कस लेंगे दोस्तों, इस तरह से टेबल पर रख लेंगे साइड में, देख ही रहे होंगे आप लोग। वर्किंग काउंटर पे हम लोग रख लेंगे साइड में, इसको रख कर कैसे कसेंगे दोस्तों। ठीक है, देखिए दोस्तों आगे 1 2 3 1 4 400 रुपये का सा हुआ था दोस्तों। अब इसमें हम लोग चलिए गेट हम लोग को बाद में सेट करेंगे, ठीक है। सबसे पहले स्विच सेट कर लेते हैं दोस्तों। ये हम लोग को मैग्नेटोन भी चेंज करना दोस्तों, तो क्या करते हैं कि मैग्नेटोन का कनेक्शन हटा लेते हैं, ठीक है। इसको हटा लीजिए, ये पूरा खोल लीजिए ना, अच्छा ठीक, हटाइए हटाइए, ठीक पूरा खोल ही लीजिए, ये उसको पूरा खोलिए, स्क्रू, हाँ ये पूरा खोलिए दोनों स्क्रू को। इसको निकालिए, निकालिए, कोई दिक्कत नहीं, निकालिए, खींचे बाहर है।
पहला खींचा था। पहला खत होने कीजिए। देखने दीजिए ना, ऐसे नहीं खींचेगा ना। पहले खड़े पूरा करके पूरा रखो। नहीं नहीं नहीं, मैग्नेट्रॉन को बाहर निकाल लिया। देखिए मैग्नेट्रॉन जल चुका था, इसी को ब्लास्ट किया था जिससे हमारा कैविटी डैमेज हुआ था। चलिए इसको हम फिट करते हैं। फिट कीजिए इसको। नहीं नट इस तरह से होल्डर हम लोग कस लेंगे दोस्तों। एक नीचे में स्क्रू है, यहाँ पे एक है। डोर स्विच दोस्तों 3 ठो रहता है, 1 2 3। 2 ओपन करने पे चालू होता है, 1 बंद करने पे चालू होता है, काम करता है। तो लग चुके हैं। ये फैन बैठाइए, नीचे व्हील रहेगा। हाँ ऐसे रहेगा, ऐसे जाएगा ना। अंदर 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 अंदर, ऐसे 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 रहेगा। हाँ ये दोनों था। और कहिए, दबड़ाइए। चलिए दोस्तों, हमारा फैन फिट हो गया है। तो हम लोग इसको फिट कर लेंगे, टाइमर उसको। ठीक है, पहले नीचे बैठेगा। पहले इसमें घाट में देखिए, ये दोनों घाट है ना, ये यहाँ पे जो घाट दिख रहा है आपको, ठीक है, ये दोनों बैठता है। ऊपर हटाइए, पूरा हटाइए पहले। हाँ इसको पहले बैठा दीजिए। हाँ बैठ गया। देखिए, चलिए अपने जगह पर जैसे ही आएगा ये आपको बैठ जाएगा। ठीक है, इसमें पेच के डाल दीजिए। लीजिए पेच डालिए इसमें। बिल्कुल दोस्तों, लास्ट तक वीडियो में हमारे बन रही है। आप लोगों को सपोर्ट से ही हम इस वीडियो बनाते हैं। कुछ डाउट होता है वीडियो में तो आप कमेंट कर सकते हैं दोस्तों, और हमारे वीडियो को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, जिससे कि आने वाले जो ही वीडियो रहेंगे लेटेस्ट वीडियो आपको मैं भेजता रहूँगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे फिट होगा।
दूसरा था कहाँ? और सारा कुछ फिट हो चुका है दोस्तों। अब हम लोग मैग्नेटॉन खोल रहे हैं। ये हमारा मॉर्फियस का मैग्नेटॉन है। ओपन करेंगे। इसको खोल लेंगे। कवर होता है जो कि लाइट बाहर न आए। नहीं, ऐसे था ना। हम्म, एक एक ओपन कर सकते भैया। एक ऊपर कस आएगा, एक उधर से कस आएगा। हम लोग मैग्नेट्रॉन को फिट कर रहे हैं। देख लीजिए कौन साइड बजाएगा। हाँ वो देख लिए चल ठीक देख है। लिए हैं। हाँ देख लिए। तो चलो दोस्तों हम लोग मैग्नेट्रॉन को फिट कर रहे हैं। झक्करनुमा कहाँ जाते जी। तो चलो दोस्तों हम लोग हमारा मैग्नेट्रॉन फिट हो गया है, देख चुके हैं। ठीक है, 2 नट से टाइट होता है इसमें। दो नट से फिट हो रहा है। पलक लगा दे रहे हैं। ये मैग्नेट्रॉन का पलक है। अब बल्ब लगाएंगे दोस्तों।
थोड़ा सा पीछे वाला पेच कस लीजिए अभी। दोस्तों हम लोग इसको केबल लगाते हैं, मेन पावर को सारा कुछ लग चुका है दोस्तों। केबल लगाएंगे। ये अर्थिंग में रहेगा। ये अर्थिंग वायर है, अर्थिंग वायर लग चुका है दोस्तों। एक रेड वाला को यहाँ पे देंगे फ्यूज में। इसको मेन फ्यूज बोलते हैं दोस्तों, पावर फ्यूज, लाइन वाला जो फ्यूज है। और दूसरा ब्लैक वाला यहाँ पे जाएगा दोस्तों। इसको इंसुलेट कर देंगे। चलिए दोस्तों, इंसुलेट हो चुका है। तो इसको हम चेक कर लेंगे दोस्तों। पहले डोर कसेंगे इसको। देखिए डोर कैसे लगाते हैं। चलिए दोस्तों, इस तरह से डोर हम लोग फिट कर लेंगे। नया गुना बनाना पड़ता है ना, सारा का होल कम किया हुआ रहता है तो टाइट करने में टाइम लगता है। तो आज हम लोग ने सीखा कि कैविटी को कैसे चेंज करते हैं। ओवन का कैविटी चेंज करने के लिए हम बताए हैं वीडियो में। मुझे भरोसा है दोस्तों कि आप सभी लोग इसको देखे होंगे ज़रूर और कुछ ज़रूर सीखे होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा दोस्तों तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें और सब्सक्राइब कर लें हमारे चैनल को। इसको हम टेस्टिंग कर लेते हैं। पहले सीरीज में चेक करेंगे दोस्तों। सीरीज में हमने चेक किया दोस्तों, ठीक है। चलिए मेन लाइन देख रहे हैं। प्लग लगाइए इसमें, डायरेक्ट ठीक है डायरेक्ट। चलिए ठीक है दोस्तों, तो चलिए इसको देखिए, हमारा फैन भी चल रहा है दोस्तों, ठीक है। लाइट भी जल रहा है दोस्तों, ठीक है। अंदर भी सब कुछ ठीक ठाक है दोस्तों। तो चलिए इसको भी हम बंद करते हैं और इसमें पानी रखते हैं कुछ दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, देखिए हमारा हीट हो रहा है। आप सभी को वीडियो को लास्ट तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए दोस्तों, ठीक है। थैंक यू एंड बेस्ट ऑफ लक आप सभी को।